कविताओं की बात हुई तो सबसे पहले मैं आपको गांव ले चलता हूँ। ये गांव क्या है? वस्तुतः गांव हमारा जो है, हमारे राष्ट्रपिता कहा करते थे कि गांव में भारत की आत्मा आत्मा बसती है। मैं गांव का चित्र एक गीत के माध्यम से, चूंकि मैं गांव का हूँ, किसान का बेटा हूँ, तो गांव आज भी मेरी सांसों में महकता है कस्तूरी की तरह। तो चलिए, तो गांव का आप एक चित्र देखें। बूढ़ा बरगद ताल किनारे, नीम की शीतल छांव मिले, गोधूली सा लुकता छुपता, गोकुल जैसा गांव मिले। बूढ़ा बरगद ताल किनारे, नीम की शीतल छांव मिले, गोधूली सा लुकता छुपता, गोकुल जैसा गांव मिले। और गांव का जो भोर है, आप देखें एक चित्र के माध्यम से। भोर उगे पनघट मुस्काए, दही मही बिल गाए मथाने। भोर उगे पनघट मुस्काए, दही मही बिल गाए मथाने। बांध पोटली चना चबैना, खेत खेत पर फिरे जवानी। भोर उगे पनघट मुस्काए, दही मही बिल गाए मथानी। बांध पोटली चना चबैना, खेत खेत पर फिरे जवानी। डगर डगर में सुजन सुमन हो, रक्त रंगे ना पाँव मिले। बूढ़ा बरगद ताल किनारे, नीम की शीतल छाँव मिले। एक दूसरा चित्र देखें। अनुबंधों से संबंध जुड़े ना, हे नेह से मिले जुले। ये गांव की विशेषता है। अनुबंधों से संबंध जुड़े ना, हे नेह से मिले जुले। उसका छप्पर मेरी पौरी, प्रीत के बिरबा फूले फले। हे नेह से मिले जुले सब, अनुबंधों से संबंध जुड़े ना, हे नेह से मिले जुले। उसका छप्पर मेरी पौरी, प्रीत के बिरबा फूले फले। रीत नीत का मंत्र उचारे, रीत नीत का मंत्र उचारे, फिर ऐसी कोई ठाव मिले। बूढ़ा बरगद ताल किनारे, नीम की शीतल छाँव मिले। और एक चित्र देखें। हमारे ग्राम, अर्थात जो ग्राम देवता है किसान, जिसको मैं श्रम का साधक कहता हूँ, देखिए किसान की पीड़ा। रूखी आंखें अंबर ताके, काले मेघा पानी दे। रूखी आंखें अंबर ताके, काले मेघा पानी दे। और रामा गाए खलिहानों में, मन भर कर गुड़धानी दे। रीति आंखें अंबर ताके, काले मेघा पानी दे। रामा गाए खलिहानों में, मन भर कर गुड़धानी दे। गहरी नदिया पार उतारे, अब ऐसी कोई नाव मिले। बूढ़ा बरगद ताल किनारे, नीम की शीतल छाँव मिले। गोधूली में लुकता छुपता, गोकुल जैसा गांव मिले। उस गांव को प्रणाम करता हूँ। और एक मुक्तक मैं आपको देता हूँ। देखिए, गांव की जो हमारी आज की स्थिति है, बांध कर जंजीर सच के पाँव में, बांध कर जंजीर सच के पाँव में, झूठ का सामंत खुश है गांव में। बांध कर जंजीर सच के पाँव में, झूठ का सामंत खुश है गांव में। और एक जो हमारे देश में एक तरह का जो अराजकता का वातावरण बना है, उसको हम कैसे निपट सकते हैं, उसका समाधान मैं एक 4 पंक्तियों के माध्यम से देना चाहता हूं। जैसे भी हों इन हादसों को टाला जाए, जैसे भी हों इन हादसों को टाला जाए। घर कांच के हैं पत्थर न उछाला जाए। जैसे भी हों इन हादसों को टाला जाए। घर कांच के हैं पत्थर न उछाला जाए। बहुत जी लिए फूलों के आगोश में हम, बहुत जी लिए फूलों के आगोश में हम। अब किसी पाँव से कांटा निकाला जाए। जैसे भी हों इन हादसों को टाला जाए। आपका ध्यान चाहूँगा मित्रों, हमारे देश में आज जो परिस्थिति है वह निसंदेह हमें कुछ
कुछ न कुछ करने की प्रेरणा देती है। कुछ हम ऐसा करें कि हमारा यह देश जो कभी वैभवशाली देश रहा, आज भी उन्नत देश है, तमाम संसाधन पूर्ण है, लेकिन जो कुछ विसंगतियां हैं, विद्रूपताएं हैं, विकृतियां हैं, वो कैसे हट सकती हैं, गीत के माध्यम से मैं निवेदन करना चाहता हूँ, आपका ध्यान चाहूँगा। रेत पर एड़ी रगड़ते थक गया तो मन हुआ, अब मैं नदी बनकर बहूं, बहने लगा, बहने लगा। रेत पर एड़ी रगड़ते थक गया तो मन हुआ, अब मैं नदी बनकर बहूं, बहने लगा, बहने लगा। गांव की माटी शहर में पांव धरते मर गई। गांव की माटी शहर में पांव धरते मर गई। लोक मंत्रों के स्वरों में विष बुझी धुन भर गई। बंद कमरे की घुटन डसने लगी तो मन हुआ, अब मैं बाहर परिंदों सा उड़ूं, उड़ने लगा, उड़ने लगा। रेत पर एड़ी रगड़ते थक गया तो मन हुआ, अब मैं नदी बनकर बहूं, बहने लगा, बहने लगा। एक चित्र देखें आप विसंगति का। ओढ़कर चादर धुएं की सो गई हर रोशनी। ओढ़कर चादर धुएं की सो गई हर रोशनी। यक्ष प्रश्नों में सिमट कर रह गई हर जिंदगी। हाथ में पत्थर लिए बच्चे दिखे तो मन हुआ। हाथ में पत्थर लिए बच्चे दिखे तो मन हुआ, अब मैं दरख्तों सा फलूं, फलने लगा, फलने लगा। रेत पर एड़ी रगड़ते थक गया तो मन हुआ, अब मैं नदी बनकर बहूं, बहने लगा, बहने लगा। फूलों को कांटों पर चलना पड़ता है, इश्क में जीना, इश्क में मरना पड़ता है। और कविता लिखना कोई खेल नहीं, सूरज बनकर रोज निकलना पड़ता है। मैं एक गीत आपको दे रहा हूँ, आपका ध्यान चाहूँगा। हमारे प्राण पीड़ा के बने अनुप्रास सदियों से, तभी तो गीत आए भोगते संत्रास सदियों से। हमारे प्राण पीड़ा के बने अनुप्रास सदियों से, तभी तो गीत आए भोगते संत्रास सदियों से। हमामों से परे हटकर जरा वो नालियां देखो। हमामों से परे हटकर जरा वो नालियां देखो, जहां सड़ रही इंसानियत की लाश सदियों से। हमामों से परे हटकर जरा वो नालियां देखो, जहां सड़ रही इंसानियत की लाश सदियों से। हमारे प्राण पीड़ा के बने अनुप्रास सदियों से, तभी तो गीत आए भोगते संत्रास सदियों से। हमारा चीखता आंगन हमारी बिलखती दहरी। हमारा चीखता आंगन हमारी बिलखती दहरी, ना आया भूल कर कभी मधुमास सदियों से। हमारे प्राण पीड़ा के बने अनुप्रास सदियों से, तभी तो गीत आए भोगते संत्रास सदियों से। और हमने जो प्रगति की है उस पर थोड़ा सा संकेत मैंने दिया है। चला है चांदनी पीने गगन पर पुत्र धरती का। चला है चांदनी पीने गगन पर पुत्र धरती का, मगर जैसी थी वैसी है धरा की प्यास सदियों से। मगर जैसी थी वैसी है धरा की प्यास सदियों से। हमारे प्राण पीड़ा के बने अनुप्रास सदियों से, तभी तो गीत आए भोगते संत्रास सदियों से। हल्दी के रंग डूबा हाथ मिला शाम का, आधा मन महुए का आधा मन आम का। हल्दी के रंग डूबा हाथ मिला शाम का, आधा मन महुए का आधा मन आम का। खुला खुला मौसम था बंधा बंधा ताल था। खुला खुला मौसम था बंधा बंधा ताल था।
ऐसे में पुरियन का पत्ता बेहाल था। खुला खुला मौसम था, बंधा बंधा ताल था, ऐसे में पुरियन का पत्ता बेहाल था। सूने तट फैला था बिरहा विश्राम का, सूने तट फैला था बिरहा विश्राम का। आधा मन महुए का, आधा मन आम का, हल्दी के रंग डूबा, हाथ मिला शाम का। आधा मन महुए का, आधा मन आम का। आंखों में नींद और ओंठों पर गीत थे, ओंठों पर गीत और आंखों में नींद थी। लौटेंगे पंछी फिर ऐसी उम्मीद थी। ओंठों पर गीत और आंखों में नींद थी, लौटेंगे पंछी फिर ऐसी उम्मीद थी। गूंगों के साथ गया किस्सा गुलफाम का, गूंगों के साथ गया किस्सा गुलफाम का। आधा मन महुए का, आधा मन आम का, हल्दी के रंग डूबा, हाथ मिला शाम का। आधा मन महुए का, आधा मन आम का। सूखे में मेरा सुख पोखर का धान था, सूखे में मेरा सुख पोखर का धान था। कच्चा था सौदा पर पक्का ईमान था, सूखे में मेरा सुख पोखर का धान था। कच्चा था सौदा पर पक्का ईमान था। नहीं हुआ बदली का, नहीं हुआ याम का। आधा मन महुए का, आधा मन आम का, हल्दी के रंग डूबा, हाथ मिला शाम का। आधा मन महुए का, आधा मन आम का। हमारे यहाँ प्यार प्रेम यह वास्तव में देह से विदेह होने की यात्रा का नाम है। हम प्यार को प्रेम को अनेक शब्दों में परिभाषित करते हैं, किंतु अगर हम उसके दैवीय रूप का आराधन करें तो निसंदेह प्यार एक ऐसी उज्ज्वल प्रज्वल भावना है जो व्यक्ति को देह से विदेह करती है। तो चलिए मैं एक गीत और गीत से पहले एक अनहद पढ़ता हूँ। हमारे यहाँ चतुष्पदी लिखने की हिंदी साहित्य में परंपरा बहुत प्राचीन परंपरा है, और वो 4 पंक्तियों की जो चतुष्पदी है जिसको हम मुक्तक कहते हैं, मैं उसको अपनी भाषा में अपने लिए अनहद कहता हूँ। मैं एक अनहद आपको समर्पित करता हूँ और फिर एक प्रेम गीत क्या होता, खड़ी बोली में एक प्रेम गीत देने का प्रयास करूँगा। तो एक पहले आप अनहद सुनिए। तुम मिले प्रीत का अवतरण हो गया, तुम मिले प्रीत का अवतरण हो गया, वासना से विमुख आचरण हो गया। तुम मिले प्रीत का अवतरण हो गया, वासना से विमुख आचरण हो गया। लोभ निद्रा में सोता रहा आज तक, लोभ मुद्रा में सोता रहा आज तक, छू लिया आपने जागरण हो गया। तुम मिले प्रीत का अवतरण हो गया। और एक श्रृंगार का गीत देखें। है परस पारस तुम्हारी देह का, तुमको छूकर हाथ कुंदन हो गए। है परस पारस तुम्हारी देह का, तुमको छूकर हाथ कुंदन हो गए हैं। रास के रस में रसी डूबी हुई, भागवत के पृष्ठ सी आंखें तुम्हारी। रास के रस में रसी डूबी हुई, भागवत के पृष्ठ सी आंखें तुम्हारी। सृष्टि के सौंदर्य का प्रतिमान बनकर कुंतलों में जा बसी आभा कुमारी। जाह्नवी जैसे अधर जब जब खुले, शब्द के सब अर्थ पावन हो गए हैं। है परस पारस तुम्हारी देह का, तुमको छूकर हाथ कुंदन हो गए। मानवी का रूप धरकर आ गई तुम, गंध मादन शैल पर ज्यों उर्वशी। मानवी का रूप धरकर आ गई तुम, गंध मादन शैल पर ज्यों उर्वशी। गीत गोविंदम सी सुंदर सौम्यता, है मधुर कामायनी जैसी हंसी। मानवी का रूप धरकर आ गई तुम, गंध मादन शैल पर ज्यों उर्वशी। गीत गोविंदम सी सुंदर सौम्यता, है मधुर कामायनी जैसी हंसी। स्मरण आते ही तुम्हारे नाम का, श्वास के साधक सनातन हो गए। है परस पारस तुम्हारी देह का, तुमको छूकर हाथ कुंदन हो गए।
एक पर्यावरण गीत है। और हमारा बहुत दुर्भाग्य हमारे देश का कि हमारे जो वन पंछी हैं, पखेरू हैं, उनका कलरव आज विलुप्त होता जा रहा है। वो कलरव कैसे लौटे अगर हम उन पंछियों को वृक्ष दें, उन्हें दाना पानी दें और उसके संरक्षण और संवर्धन की योजना बनाएं, तो निस्संदेह हमारे ये वन पंछी, वन पखेरू कूकेंगे और उस कूक में हम सब आह्लादित होंगे। एक गीत से माध्यम से मैं आपको गौरैया से जोड़ता हूँ। आज गौरैया हमारे घर से रूठ गई, कहीं दूर दूर दिखती नहीं है। एक गीत देखें आप। मेरे छत की मुंडेरों पर आएगी कब गौरैया, मेरे छत की मुंडेरों पर आएगी कब गौरैया, चहक चहक कर फुदक फुदक कर गाएगी कब गौरैया, मेरे छत की मुंडेरों पर आएगी कब गौरैया, चहक चहक कर फुदक फुदक कर गाएगी कब गौरैया। हाँ देखें सर, अम्मा वाला नीम खड़ा है गुमसुम और प्यासा, अम्मा वाला नीम खड़ा है गुमसुम और रुआसा, आंगन के तुलसी चौरे की टूट रही है आशा, अम्मा वाला नीम खड़ा है गुमसुम और रुआसा, आंगन के तुलसी चौरे की टूट रही है आशा, छोटे छोटे तिनकों से अपना घर छाएगी कब गौरैया, मेरे छत की मुंडेरों पर आएगी कब गौरैया, चहक चहक कर फुदक फुदक कर गाएगी कब गौरैया। पानी को कब से तरस रहे हैं बर्तन नए पुराने, ये बुंदेलखंड की खास तौर से स्थिति है और मैं समझता हूँ ये देश का संकट भी है। पानी को कब से तरस रहे हैं बर्तन नए पुराने, देहरी से औसारे तक बिखरे नहीं हैं दाने, चींची करते बच्चों को खाना लाएगी कब गौरैया, चींची करते बच्चों को खाना लाएगी कब गौरैया, मेरे छत की मुंडेरों पर आएगी कब गौरैया। और एक चित्र देखें, एक स्वाभाविक चित्र आया है। पंख भिगोकर धूप सेंकती इधर उधर इतराती, पंख भिगोकर धूप सेंकती इधर उधर इतराती, भोर उगे मीठी बाणी में सघन प्रभाती गाती, पंख भिगोकर धूप सेंकती इधर उधर इतराती, भोर उगे मीठी वाणी में सगुन प्रभाती गाती, चुन्नू मुन्नू चुन्नू मुन्नू चुप फुरफुर करेंगे, चुन्नू मुन्नू पकड़ेंगे फुर उड़ जाएगी गौरैया, चुन्नू मुन्नू पकड़ेंगे फुर उड़ जाएगी गौरैया, मेरे छत की मुंडेरों पर आएगी कब गौरैया, चहक चहक कर फुदक फुदक कर गाएगी कब गौरैया। बहुत बहुत धन्यवाद। अरे हाँ, इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। देखते रहिए बंजारा बीट्स।